Hello everyone, how are you today? I'm Dr. Paramjeet and you're watching Doctor Education. Welcome to my channel. And आज हम बात करेंगे दोस्तों कि आप अपने बच्चों के बालों का देखभाल कैसे करें. How to take care of your children's hair. How often they need to be washed. कितनी बार उन्हें धोना चाहिए, कितनी बार नहीं धोना चाहिए. कैसा पता करें कि उनमें डैमेज हो रहा है या नहीं. बिकॉज और क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा छोटा है, इसलिए ये दोनों भाषा में एक साथ ही मैं बताऊंगा. बोथ languages will be covered in this same video because the topic is short. So today I'll be telling you two basic guidelines. Today aaj hum do guidelines dekhenge. Ek ki bachchon ke baalon ko shampoo kitni baar karna chahiye aur kaise pata kare ki shampoo zyada ho raha hai ya kam ho raha hai. So we'll talk about shampoo guidelines and how to know if you are shampooing too often or not enough. So those guidelines will be discussed. These guidelines are directly taken from American Academy of Dermatology. You can go on the websites and look at the guidelines also. Let's start. So let's start. If you want to know about health and have health concerns, then subscribe to my channel and hit the bell icon. You'll be notified about all upcoming videos. When children are between the age of 8 to 12, parents often are worried about their hairs, and that's why we are trying to answer this question that there are three easy steps, three basic steps हैं जिसमें कि आप पता कर सकते हैं कि आपके बच्चे को जिसकी उम्र 8 से 12 साल है उनको कितना शैम्पू, किस तरीके का शैम्पू और कितना शैम्पू की ज़रूरत है. So, first step is to consider your child's traits. पहला स्टेप है कि आप पता करें कि आपके बच्चे के बाल किस प्रकार के हैं. क्या वो स्ट्रेट हैं, कर्ली हैं, ऑयली हैं या ड्राई हैं. सो दीज आर द टू वेरिएबल्स हियर. दे कैन बी स्ट्रेट और कर्ली, दे कैन बी ड्राई और ऑयली. सो दे कैन बी स्ट्रेट एंड ऑयली, दे कैन बी स्ट्रेट एंड ड्राई, दे कैन बी कर्ली एंड ऑयली, दे कैन बी कर्ली एंड ड्राई. सो ये इसके बेसिक स्ट्रेट हैं. सो दैट्स द थिंग. देन एज मैटर्स, देन द एक्टिविटी लेवल ऑफ योर चाइल्ड मैटर्स. सो there is a chart. Here is a chart which basically describes the guidelines. You need to shampoo every other day or daily if your child is 12 years of age or starting puberty, and if they have oily or straight hairs, or if they are very active, it plays and play out, and if they are very active, they play outside, they play sports or they swim. So you need to shampoo every other day or daily. There is an exception if the hair is dry or curly, or if you are from an African American background, then there is an exception, or else you need to wash daily. So agar aapke bacche ki umar 12 saal hai ya usse zyada hai, 12 saal hai ya usse zyada hai, uske प्यूबर्टी के चेंजेस शुरू हो गए हैं, उसके बाल अगर स्ट्रेट और ऑयली हैं, या उसके बाल स्ट्रेट हैं या ऑयली हैं, और वो बहुत ज़्यादा बाहर खेलता कूदता है, स्पोर्ट्स खेलता है, स्विमिंग करता है, तो आपको शैम्पू करना चाहिए उसके बालों को डेली या एक दिन छोड़ के. और अगर उसके बाल ड्राई हैं, कर्ली हैं या अफ्रीकन अमेरिकन बैकग्राउंड से हैं वो आप लोग, तो फिर आप ना करें ऐसा. Then shampoo once or twice. Then you need to shampoo 1 to 2 times per week if they are 8 to 11 years of age. 8 से 11 साल की उम्र में 1 से 2 बार ही शैम्पू करना है हफ्ते में. और अगर आपके बाल ड्राई हैं, कर्ली है, अफ्रीकन अमेरिकन है, तो नहीं करना है. दैट्स द सेम एक्सेप्शन अप्लाइज हियर. देन शैम्पू एवरी 7 to 10 डेज इफ your hairs are dry, curly or African American base and or African American hairs, or even hairs with braids or weaves. If agar aapke baal dry hain, curly hain, African American hai, ya usme bahut zyada waves hain, weaves hain, curly hai bahut zyada, to aap 7 se 10 din mein shampoo karenge. After heavy sweating, so 7 se 10 din mein shampoo karenge to dhona nahi, aisa nahi hai. You can actually rinse it.
यू कैन रिंस एंड कंडीशन, शैम्पू के बगैर धो सकते हैं, जब भी स्वेटिंग ज़्यादा हो, जब भी आप स्विमिंग करें, आफ्टर एवरी स्विमिंग, आफ्टर एवरी हैवी स्वेटिंग, यू शुड रिंस विथ वाटर एंड देन कंडीशन द शैम्पू, कंडीशन एंड देन कंडीशन द हेयर एट द टिप्स, जस्ट लाइक वी एक्सप्लेन इन अदर वीडियोज. सो दीज आर द फर्स्ट टू स्टेप्स. फर्स्ट टू फाइंड आउट वॉट टाइप ऑफ हेयर क्या है, किस प्रकार के हेयर हैं. और सेकेंड स्टेप इज टू फाइंड द शैम्पूइंग रूटीन. एंड देन थर्ड स्टेप इज टू फाइन ट्यून टू गेट इट राइट. जब आपका बच्चा शैम्पू करने लग जाता है जितना उसे करना चाहिए उम्र के हिसाब से, तो आपको थोड़ा बहुत फ्रीक्वेंसी एडजस्ट करनी पड़ती है. और ये देखना होता है, क्योंकि हर चाइल्ड थोड़ा डिफरेंट होता है. देन देर आर बिकॉज एवरी चाइल्ड इज डिफरेंट एंड देर आर चेंजेस इन वेदर, देन चेंजेस इन वेदर कैन ऑल्सो अफेक्ट हाउ ऑफन योर चाइल्ड नीड्स टू शैम्पू. सो दैट्स वाई मौसम के चेंजेस के हिसाब से भी आपको थोड़ा बहुत शैम्पू करने की फ्रीक्वेंसी बदलनी पड़ सकती है. सो टू फाइन ट्यून, लुक एट योर चाइल्ड्स हेयर एंड स्काल्प बिटवीन वॉशेस. सो दैट्स इंपॉर्टेंट. लुक एट द चाइल्ड्स हेयर एंड स्काल्प एंड लुक एट द फॉलोइंग थिंग्स. इफ दिस हेयर इज ऑयली एंड स्काल्प इज ऑयली, देन द शैम्प देन यू नीड टू शैम्पू मोर ऑफन. यू नीड टू शैम्पू मोर ऑफन इफ यू नोटिस दैट योर चाइल्ड्स हेयर इज ऑयली और द स्काल्प इज ऑयली. सो कंटिन्यू टू एड वन मोर शैम्पू पर वीक अंटिल यू नो लॉन्गर सी ऑयलीनेस. The second thing, you need to shampoo less often if you notice that your child's hair is dull and shedding, or if the hair feels dry. If the hair feels too dry, then you need to continue to remove one shampoo per week until you no longer see dullness or shedding or dryness. So shampoo kariye. अगर आप देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा ऑयल है, बहुत ज़्यादा स्काल्प भी ऑयल है, बहुत ज़्यादा ऑयल दिख रहा है, तो एक शैम्पू बढ़ा दीजिए और देखिए कि आगे क्या हो रहा है, ऑयलीनेस दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है. अगर बहुत ज़्यादा ड्राई लग रहे हैं तो एक शैम्पू कम कर दीजिए. जितना शैम्पू करेंगे उतना ऑयल निकलेगा. बेसिक चीज़ है, ड्राई हो रहे हैं, बाल टूट रहे हैं, ड्राई फील हो रहे हैं, तो शैम्पू कम करिए. ज़्यादातर बच्चों में ये गाइडलाइंस बहुत अच्छे से काम करती हैं. एंड इफ़ योर चाइल्ड्स हेयर और स्काल्प सीम टू ऑयली और टू ड्राई आफ्टर फॉलोइंग गाइडलाइन, आफ्टर यू फॉलो दीज गाइडलाइंस, यू शुड सी अ डर्मेटोलॉजिस्ट. अगर फिर भी आपको डाउट है, आपको फिर भी बाल सही नहीं लग रहे हैं, तो फिर आपको एक डॉक्टर को, डर्मेटोलॉजिस्ट, स्किन स्पेशलिस्ट को दिखाना चाहिए. वो आपको बता पाएंगे कि वो क्यों हो रहा है और उसका सोल्यूशन, दे विल बी एबल टू एक्सप्लेन why this is happening and give you a solution. So that's all about the guidelines on how often do your children need to wash their hairs. So I hope you have enjoyed the video. Don't forget to share this video with everyone and subscribe our channel, hit the bell icon. I'm Dr. Paramjeet. I am a consultant physician and cardiologist in Yashoda Super Speciality Hospital in Nehru Nagar, Delhi NCR, and this is my channel. Don't forget to watch other hair videos, other skin videos, skincare videos, acne videos. There are many videos for you to see, and many more videos are already there, more than 300. Thank you for watching. Keep watching. Stay connected. Stay healthy.